नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाइए ताकि हमारी नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। हेलो, नमस्कार दोस्तों आज हम आपको बताएंगे 10 ऐसे टिप्स जिनकी मदद से आप अपने बच्चों को सर्दी जुकाम से बचा सकते हैं। बच्चों को ठंड और जुकाम लगना आम बात है और अधिकतर माँ बाप इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं, इसलिए वे पूरी कोशिश करते हैं कि अपने बच्चों को ठंड के प्रभाव से दूर रख सके। लेकिन फिर भी कभी कभी सर्द हवाएं बच्चों को परेशान कर ही जाती हैं। ऐसे में अभिभावकों को परेशान होना लाजमी है। छोटे बच्चों की सेहत को लेकर फिक्रमंद होना स्वाभाविक है। अगर आपका बच्चा 3 महीने से कम उम्र का है तो उसे ठंड लगने के लक्षण नजर आते ही डॉक्टर के पास ले जाना चाहिए। लेकिन उसकी उम्र अगर 3 महीने से ज़्यादा है तो आप शुरुआती लक्षणों में घर पर ही उसका इलाज कर सकते हैं। इसके लिए चंद घरेलू उपाय भी आजमाए जा सकते हैं। पहला है पेट्रोलियम जेली। बच्चे की नाक पर पेट्रोलियम जेली लगाएं। बच्चे की नाक पर पेट्रोलियम जेली की मोटी परत लगाएं, इससे उसे काफ़ी सुकून मिलेगा। बच्चे की नाक जहाँ पर अधिक लाल और सूजी हुई है वहाँ पर जेली अधिक मात्रा में लगाएं। ह्यूमिडिफायर इस्तेमाल करें। यह उपकरण कमरे से नमी को बाहर निकाल देता है। इससे बच्चे की नाक की सूजन कम हो जाती है, उसके शरीर की जकड़न खुल जाती है, वह पहले से बेहतर महसूस करने लगता है। इसके साथ ही उससे अच्छी नींद भी आती है। स्टीम दिलाएं। अपने बच्चे को बाथरूम में ले जाएं, दरवाज़ा बंद रखें और गर्म पानी चला दें। 15 मिनट तक अपने बच्चे के साथ उस बाथरूम में रहें। इस बात का ख्याल रखें कि आपका बच्चा पानी से दूर रहे। आपको अपने बच्चे को केवल भाप दिलानी है, इससे बच्चे का शरीर खुलेगा और उसे आराम मिलेगा। और आराम भी इसके लिए बहुत ही ज़रूरी है। इस बात का ध्यान रखें कि आपके बच्चे को पूरा आराम मिले। संक्रमण से लड़ने के लिए इंसानी शरीर को काफ़ी ऊर्जा खर्च करनी पड़ती है। अपने बच्चे को तनावपूर्ण स्थितियों से दूर रखें। उसके साथ आरामदेह खेल खेलें, न कि बहुत अधिक एक्टिव खेल। वेपर रब। अपने 3 महीने से अधिक आयु के बच्चे के लिए आप वेपर रब का इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चों के लिए सुरक्षित वेपर रब का इस्तेमाल करें। वेपर रब से बच्चे की नाक, छाती, गला और कमर पर मालिश करें। इससे उसे आराम महसूस होगा और उसे सांस लेने में आसानी होगी। बुखार से बचाएं। बच्चों का बुखार कम करने का प्रयास करें। अपने डॉक्टर से पूछकर आप उसके लिए कुछ दवाई भी दे सकते हैं। याद रखें, डॉक्टरी सलाह के बिना अपने बच्चे को किसी भी प्रकार की कोई दवा ना दें। ऐसी कोई दवा बच्चे को नुकसान पहुंचा सकती है। आम दवाओं से परहेज करें। अपने बच्चे को सर्दी जुकाम के लिए मिलने वाली आम दवाएं ना दें। 2 वर्ष से कम आयु के बच्चे को तो ऐसी दवाई बिल्कुल भी नहीं देनी चाहिए। डॉक्टर भी ऐसा करने से मना करते हैं। इन दवाओं से बच्चों को आराम तो मिल सकता है, लेकिन इसके प्रतिकूल प्रभाव भी पड़ सकते हैं। इससे बच्चों के दिल पर बुरा असर पड़ता है। बच्चों को अतिरिक्त तरल पदार्थ दे। अधिक तरल पदार्थों का सेवन निर्जलीकरण से बचाता है। इसके साथ ही इससे नाक स्राव भी पतला हो जाता है। 6 महीने या उससे अधिक आयु के बच्चे को सादा पानी व फलों का रस आदि दिया जा सकता है। 6 महीने से कम उम्र के बच्चों के लिए माँ का दूध ही सर्वोत्तम आहार है। गर्म तरल पदार्थ पिलाएं। अपने छोटे बच्चे को तरल पदार्थ गर्म करके दें। अगर आपका बच्चा 6 महीने से अधिक आयु का है तो आप उसे चिकन सूप, गर्म हर्बल टी दे सकते हैं। आप चाहे तो उसे सेब का रस भी गर्म करके पिला सकते हैं। गर्म तरल पदार्थ गले में खराश व सूजन से राहत दिलाते हैं। इसके साथ कंजक्शन, दर्द और थकान को भी दूर करने में मदद मिलती है। शहद। बच्चों को शहद नहीं देना चाहिए। जब तक बच्चे की उम्र 1 वर्ष न हो उसे शहद नहीं खिलाना चाहिए। शहद की तासीर गर्म होती है और खांसी और ठंड के लिए अचूक घरेलू उपाय माना गया है, लेकिन ये वे बच्चे जिनकी उम्र 1 वर्ष से कम होती है उनमें शहद इन्फेंट बोटलिज्म नामक की बीमारी कर सकता है। इन उपायों को आजमाकर आप अपने नवजात शिशु को ठंड व खांसी के प्रभाव से बचा सकते हैं। इससे बच्चे बेहतर महसूस करते हैं और एक्टिव रहते हैं। अगर इसके बाद भी आपके बच्चे की सेहत न सुधरे तो 2-4 दिनों में ही आपको डॉक्टरी मदद लेनी चाहिए। तो दोस्तों, अगर आपके बच्चे को खांसी जुकाम है तो इन टिप्स को अपनाकर आप अपने घर पे ही अपने बच्चे की खांसी जुकाम से राहत पा सकते हैं। तो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। धन्यवाद।